अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं ओवरफ्लो का मसला हल करने लगा हूँ। इस घर में ओवरफ्लो का काफ़ी ज़्यादा मसला बना हुआ है। ओवरफ्लो के लिए पहले लगा हुआ है 1.5 इंच का पाइप जो ओवरफ्लो के लिए लगाया गया, वो साइज़ है 1.5 इंच का। तो वो प्रॉब्लम ये है कि पानी निकलता ही नहीं है। टैंकी में पानी इन होने की स्पीड जो है वो बहुत तेज़ है। पीछे इंजेक्टर लगा हुआ है हैवी, तो वो पानी ज़्यादा ऊपर फेंकता है। तो जो ओवरफ्लो के लिए पाइप है वो 1.5 इंच का है, तो वो पानी खींचता ही नहीं है। एल्बो वगैरह लगे हुए हैं। तो मैंने सोचा कि ये इनका मसला जो है 1.5 इंच या 1 इंच 32 mm का पाइप लगाने से भी हल नहीं होगा। तो उसके लिए मैंने ये हल निकाला है कि पीवीसी का पाइप 2 इंच का वो लगाएंगे। ऊपर मैंने कट लगाया टैंकी का, कट लगा के 6 इंच डोन रख के ना ऊपर वाली सतह से जहाँ पर स्लैब पड़ी है टैंकी की, उससे 6 इंच डोन जो है मैंने कट लगा कर 2 इंच का पाइप फिट करूँगा वहाँ पर सीमेंट से। फिर वो पक्का कर लेंगे, सील वगैरह कर लेंगे। तो जनाब चले शुरू करते हैं। ये जनाब लगा हुआ है ओवरफ्लो का पाइप जो पानी नहीं खींचता। तो जनाब ये हालत है इधर। ये दीवारों की हालत, टैंकी की हालत, ये ओवरफ्लो की वजह से सारा नुकसान हुआ। हम वो लगाएंगे 2 इंच का पाइप, वो नीचे पड़ा हुआ है। से पानी टैंकी का ओवर होकर ऊपर से नीचे जाता है, नीचे दीवारों को भी खराब कर रहा है। और ये जनाब नीचे जो भी बना हुआ जाला वगैरह, ये सारा पानी ओवरफ्लो की वजह से। तो जनाब ये मैं कर रहा हूँ सुराख करने के बाद ये ना 2 इंच का पाइप पीवीसी का लगाएंगे। पानी यहाँ से नीचे जाएगा, फिर नाला उधर छोड़ देंगे। तो ये जनाब मेरी टैंकी का अंदरूनी मंजर है। वो पानी नहीं खींचता, तो पानी क्या होता है कि ऊपर आ जाता है। जितनी देर में पानी नीचे पता चलता है ना, तो ये ऊपर से ओवरफ्लो होकर ना तो छत के ऊपर भी जाता है, ऊपर से फिर ये दीवारों के ऊपर से पानी नीचे जाता है। तो मैंने ये सोचा कि इधर 2 इंच का पाइप लाएंगे इधर से नीचे से, और फिर इधर ऐसे।
है।